हेलो फ्रेंड्स, गुड्डू इलेक्ट्रॉनिक्स में फिर से आपका स्वागत है। आज हम ठीक करने जा रहे हैं टाटा नेक्सॉन का सिल्वर बॉक्स, जिसमें कि सिस्टम सारा चालू रहता है, साउंड नहीं आता है। आज हम इसको ठीक करेंगे। ये हमने इसका मदरबोर्ड खोल लिया है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। ये हमने इसकी आईसी उतार ली थी। ये अब हम इसकी आईसी लगाएंगे। ये हमने इसकी आईसी लगा दिया है, ये पैक कर दिया है। और अब हम ले चलेंगे गाड़ी में, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। ये हम इसको गाड़ी में फ़िट कर रहे हैं। ये हमने इसको फ़िट कर दिया है। अब हम इसको चेक करेंगे। साउंड बिल्कुल प्रॉपर काम कर रहा है, सारे फंक्शन भी काम कर रहे हैं बेहतरीन। क्या सर, जो लोग सिटी सेंटर 150 के सेंट्रल टाउन में इन्वेस्टमेंट देखते हैं वो फिर कुछ और नहीं सोच पाते। ये सारे फंक्शन बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम कर रहे हैं और साउंड भी बेहतरीन हो गई है इसकी, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। आपको भी अगर आपके पास टाटा नेक्सॉन है और साउंड की दिक्कत है तो हमारे से ठीक करा सकते हैं। ये हमारा कार्ड है, इस पे नंबर दिए गए हैं और एड्रेस भी नीचे मेंशन है। और आप दिल्ली के बाहर से हैं तो आप बाहर से भी हमारे एड्रेस पे कोरियर कर सकते हैं। एड्रेस हम कार्ड के नीचे सारा दिया गया है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ऐसे ही अमेजिंग वीडियो के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच।